सीजन की शुरुआत एक स्कूल से होती है जहाँ कुछ स्टूडेंट स्कूल के पास एक खाली अम्यूजमेंट पार्क में रहने वाले गुमनाम जादूगर की बात कर रही होती हैं। र्यूमर्स के हिसाब से वो जादूगर एक पागल आदमी है और जो भी उससे मिलने उस पार्क में गया वो गायब हो जाता है। छुट्टियों के बाद क्लास के पहले दिन दो स्टूडेंट्स यून और इल्डोंग क्लास में लेट आते हैं। दोनों को पहले तो बहुत डांट पड़ती है, पर फिर जब टीचर को पता चलता है कि इल्डोंग स्कूल का सबसे अक्लमंद बच्चा है तो वो उसे माफ कर देता है। उसके साथ साथ यून भी सजा से बच जाती है। इल्डोंग को अपनी क्लास फेलो हाना से पता चलता है कि यून ही वो लड़की है जो इल्डोंग को मैथ्स में पीछे छोड़ रही है, जबकि बाकी सब सब्जेक्ट्स में इल्डोंग का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। इस पर इल्डोंग बहुत बुरा फील करता है। वहाँ हम देखते हैं कि यून के माली हालात बहुत खराब हैं और वो स्कूल के बाद स्टोर में नौकरी करती है। साथ साथ जितना हो सके अपनी पढ़ाई को भी टाइम देने की कोशिश करती है। जॉब से पहली सैलरी मिलने पर यून बहुत खुश थी, पर वो पैसे उसके हाथ से निकल के उड़ते हुए अम्यूजमेंट पार्क में जा गिरते हैं। वहाँ जाने पर यून उस जादूगर से मिलती है, पर उसे देख डर के यून अपने पैसे वहीं छोड़ भाग जाती है। यून के घर पहुँचने पर हमें पता चलता है कि उसके फादर बिजनेस में लॉस की वजह से उसे और उसकी बहन को बुरे हाल में अकेले छोड़ के चले गए हैं और अब उन दोनों के पास खाने की या घर का रेंट देने के भी पैसे नहीं हैं। अगले दिन स्कूल में हाना यून को फटी पुरानी टाइट्स में देख उसे तंग करने के लिए उसकी चेयर के पास छुपके से पैसे गिरा देती है, जिसे यून के उठाने पर हाना बाद में आके अपने पैसे गुम होने पर इतना रुला देती है कि यून बेचारी की सारी सेल्फ रिस्पेक्ट ही मर जाती है। इस छोटी सी उम्र में इतनी मुश्किल देखते हुए यून दिन ब दिन अपना कॉन्फिडेंस खोती जा रही थी। उसे भी बाकी बच्चों की तरह एक नॉर्मल हैप्पी फैमिली चाहिए थी, पर अभी तक वो बेचारी अपनी मॉम की डेथ का सदमा नहीं भूली थी कि उसके डैड भी उसे छोड़ के चले गए। यून हिम्मत करते हुए पैसे लेने के लिए वापस उस जादूगर के पास जाती है। जादूगर तो उसे अपने मैजिक से खुश करने की कोशिश करता है, पर यून को उस मैजिक में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए वो बस अपने पैसे लेके वहाँ से निकल जाती है और उन पैसों से खाने का सामान और जरूरी चीजें लेती है। स्कूल में इल्डोंग यून से मैथ्स के सवाल सॉल्व करने में मदद लेता है, क्योंकि वो भी यून की तरह मैथ में अच्छा होना चाहता था। यहाँ दोनों पहली बार बात करते हैं। जॉब से वापसी पे यून का बॉस उसे कुछ खाने का सामान देता है। उसका नेक दिल देख के यून उसे अपने मसले बताते हुए सैलरी एडवांस में मांगती है, जो वो यून को दे भी देता है, पर इसके पीछे उसकी गंदी नीयत थी, जिसका यून को बाद में पता चलता है। वो उस आदमी से बचने के लिए मदद की आवाज लगाती है, तो जादूगर वहाँ पहुँच के यून को इस मुश्किल से बचाता है, जिसके बाद वो मैजिक स्पेल करते हुए यून के बॉस को गायब कर देता है। यून को तो अपनी आँखों पे यकीन ही नहीं आता। मजीद ये कि उसका बॉस अगले दिन स्टोर पे भी नजर नहीं आता, जिस पर यून फिर से जादूगर से मिलने जाती है, जो उसे कहता है वो खुद नहीं जानता कि वो आदमी कहाँ गायब हुआ, पर यून का मसला हल हो गया है, इसीलिए उसे मजीद परेशान होने की जरूरत नहीं। जादूगर हमेशा खुश रहता है और बच्चों की तरह मैजिक पे यकीन करता है, पर यून अपनी परेशानियों के चक्कर में मैजिक को भूल चुकी है। उसके अंदर के बच्चे को जगाने और उसे दोबारा खुश करने के लिए जादूगर मैजिक से पार्क की लाइट्स ऑन करते हुए यून को एक कमाल का टाइम गुजारने में मदद करता है। अगले दिन स्कूल में इल्डोंग यून से बात करके दोस्ती करने की कोशिश करता है, पर यून अपनी जादूगर के साथ गुजारी उस मैजिकल रात की यादों में गुम इल्डोंग की बात नहीं सुनती। स्कूल के बाद वो वापस जादूगर से मिलने जाती है, पर उसे वहाँ वो नहीं मिलता। पार्क से निकलते हुए यून को हाना देख लेती है, जो जादूगर का राज खोल के अपनी अगली यूट्यूब वीडियो बनाना चाहती है। यून भी इस बात पे यकीन कर लेती है कि उसका बॉस गायब हो गया और शायद वो आदमी असल जादूगर है। जब वो घर पहुंचती है तो उसके पीछे जादूगर भी आ जाता है, जो यून की बहन को अपने मैजिक से खुश कर ही रहा होता है कि वहाँ यून के डैड को ढूंढने कुछ लोग आ जाते हैं, जिनके पैसे उसके डैड को वापस करने हैं। उन्हें ऐसे यून को तंग करता देख जादूगर यून को बचाने बीच में आ जाता है। यहाँ यून पहली बार जादूगर से मदद मांगते हुए कहती है कि अगर वो असल जादूगर है तो इन लोगों के पैसे देते हुए यून को इस मुश्किल से निकाल ले। जादूगर मैजिक से पैसों की बारिश कर देता है, जो देख वो लोग क्या यून भी हैरान रह जाती है, पर बाद में रिवील होता है कि वो पैसे नकली हैं, जिस पर वो आदमी जादूगर की अच्छी धुलाई करके वहाँ से चले जाते हैं। अब ये बात अभी तक राज ही है कि वो आदमी असल जादूगर है या नहीं। यून को लगता है कि ये सब जादूगर के लिए बस एक मजाक है, इसीलिए वो उस पे गुस्सा होते उसे यून को दोबारा शक्ल ना दिखाने का कहती है। स्कूल में इन्हें पता चलता है कि इनकी एक क्लास फेलो सियो मिसिंग है। हाना को यकीन था कि इसमें जादूगर का ही कोई हाथ है, इसीलिए वो स्कूल के बाद अपनी फ्रेंड के साथ पार्क जादूगर से मिलने चली जाती है। क्लासेस के बाद
इल्डोंग यून के साथ लाइब्रेरी में पढ़ने लग जाता है, जहाँ हम पे रिवील होता है कि वो यून को पसंद करने लगा है। घर जाने से पहले इल्डोंग यून को अपने दिल का हाल बताते हुए डेट पे चलने को कहता है, पर अपने हालात की वजह से यून उसे मना कर देती है, जिस पर अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए इल्डोंग इस बात को मजाक कहता वहाँ से चला जाता है। सीन्स हाना पे शिफ्ट होते हैं, जो जादूगर को उसे मैजिक दिखाने को कहती है। जादूगर अपना सबसे मुश्किल मैजिक करके दिखा रहा होता है कि हाना के मुंह से यून का नाम सुन के रुक जाता है और उसे कहता है यून को उसका मैसेज दे कि वो यून का इंतजार कर रहा है। सीन्स इल्डोंग के घर पे शिफ्ट होते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि उस पे उसके पेरेंट्स ने एक अच्छा स्टूडेंट बनने का इतना प्रेशर डाला हुआ है कि अब वो डिप्रेशन में जाना शुरू हो गया है। अगले दिन हाना इल्डोंग से कहती है कि शायद जादूगर और यून एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं। तब तो इल्डोंग उसका यकीन नहीं करता, पर यून का पीछा करते वो भी पार्क जाता है, जहाँ वो उन दोनों की बातें सुन लेता है। अब बातों से तो यही लगता है कि उनके बीच कुछ चल रहा है, जबकि पसंदीदगी सिर्फ जादूगर की तरफ से है। यून की तरफ से दिल बुरा होने पर इल्डोंग उसके सामने एक ऑफर रखता है कि अगर यून मैथ्स के टेस्ट में उससे कम नंबर लेगी तो इल्डोंग उसे इसके पैसे दे देगा। पहले तो यून को समझ ही नहीं आता कि वो क्या बोले, पर फिर बहुत सोचने और अपने घर के हालात की वजह से यून ये करने के लिए तैयार हो जाती है। टेस्ट वाले दिन वो जान के कुछ सवालों के गलत जवाब दे देती है ताकि इल्डोंग मैथ्स में भी फर्स्ट आ सके। अपने हालात की वजह से मायूस हुए यून पार्क के पास बैठी पास्ट में चली जाती है, जहाँ एक दिन उसकी मॉम उसे कहती है कि अगर कभी भी वो पार्क में अपनी मॉम से दूर हुई तो मैरी गो राउंड के पास आ जाए, उसकी मॉम उसे वहीं मिलेंगी। उनकी डेथ के बाद यून वहीं जाके उनका इंतजार करती रही, पर वो कभी नहीं आई। उसे सैड देख जादूगर फिर उसके पास आता है। जादूगर एक बार फिर उसे यही समझाता है कि टेंशन को साइड पे रखते हुए लाइफ को अच्छे से जीने की कोशिश करे, पर यून अपनी जिंदगी से इतना तंग आ चुकी थी और बचपन को इतना पीछे छोड़ चुकी थी कि उसे ये बातें सिर्फ बेवकूफी लगती थी। उसका मूड अच्छा करने के लिए जादूगर मैरी गो राउंड को फिर से चला के उसे राइड देता है। यून 1 मिनट के लिए अपनी मुश्किलें भुला के हवाओं में उड़ने लगती है और बहुत एंजॉय करती है, पर ये सब सिर्फ उसकी इमेजिनेशन थी, जो खत्म होते ही यून को फिर से रियलिटी का सामना करना था। टेस्ट के रिजल्ट आने पर इल्डोंग इस बार मैथ में भी सबसे आगे था। ये सिलसिला यहाँ खत्म नहीं होता। इल्डोंग को मेहनत के बगैर अच्छी पोजीशन चाहिए थी और यून को पैसे, इसीलिए अब यून इल्डोंग के सारे प्रोजेक्ट्स करना शुरू हो जाती है ताकि पैसे कमा सके। अब जबकि उसे पार्ट टाइम जॉब की जरूरत नहीं है तो वो जादूगर की ऑफर मानते हुए स्कूल के बाद उसके पास मैजिक सीखने जाना शुरू हो जाती है, क्योंकि कुछ टाइम के लिए ही पर जादूगर के साथ उसे सुकून मिलता है। पर उसे ऐसे दिन ब दिन जादूगर से क्लोज होते देख इल्डोंग बहुत जेलस फील करता है कि आखिर जादूगर में ऐसा क्या है जो यून इल्डोंग की जगह उसे अहमियत देती है। इसीलिए यून के वहाँ से जाने के बाद इल्डोंग जादूगर से मिलता है और उसे वार्न करता है कि वो ऐसे यून की फीलिंग्स के साथ ना खेले, पर जादूगर उल्टा उसे भी चेयर अप करने की कोशिश में लग जाता है, क्योंकि वो समझ गया था इल्डोंग भी अपने पेरेंट्स की वजह से एक मुश्किल लाइफ गुजार रहा है। वो इल्डोंग को दिखाने की कोशिश करता है कि ऐसे ग्रेड्स के पीछे भागने से उसे कुछ नहीं मिलेगा, आखिर में बस वो थक के गिर जाएगा। इल्डोंग उसकी बात समझने के बजाय डर के वहाँ से निकल जाता है। अगले दिन स्कूल में वो यून को भी वार्न करने की कोशिश करता है कि जादूगर से दूर रहे। यून उस आदमी के बारे में कुछ नहीं जानती, तो फिर ऐसे सस्पिशियस आदमी पे यकीन कैसे कर सकती है। पर यून के दिल में जादूगर की जो इज्जत और मकाम बन चुका था, उसकी वजह से वो इल्डोंग की बात ना सुनते स्कूल के बाद फिर जादूगर से मिलने चली जाती है, जहाँ वो जादूगर से सवाल करते हुए उसके बारे में जानने की कोशिश करती है, पर जादूगर हर बात को मजाक में टाल देता है। पार्क से वापसी पे यून एक प्रेग्नेंट लेडी से मिलती है, जो खुद को जादूगर की अच्छी दोस्त बताती है। उनके बीच इतनी अच्छी दोस्ती देख यून के दिल में सवाल आना शुरू हो जाते हैं। यून को ऐसे जादूगर से क्लोज होता देख इल्डोंग जेलस होने लगता है, इसीलिए खुद भी यून के साथ जादूगर के पास मैजिक सीखने पहुंच जाता है, जहां यून को इम्प्रेस करने के चक्कर में वो अपना हाथ जला लेता है। पुलिस सियो के केस की इन्वेस्टिगेशन में एक फुटेज देखते हैं जिसमें जादूगर सियो का पोस्टर फाड़ रहा था, पर वो उसकी शक्ल सही से देख नहीं पाते, इसलिए उसे ढूंढने लग जाते हैं। यून का टीचर उसे ऑफिस में बुलाता है, जहां वो उसे बताता है कि इल्डोंग की मॉम ने शिकायत की है कि वो कुछ टाइम से अपने अकाउंट से बहुत पैसे निकाल रहा है। उन्हें लगता है कि कोई स्कूल में बुली करके पैसे निकलवा रहा है। साथ ही आज ही टीचर को स्कूल के सोशल मीडिया पेज पे यून के इल्डोंग के पैसे लेने की वीडियो मिली है। यून के कोई जवाब ना देने पर टीचर उसे कल अपने फादर को स्कूल लाने को कहता है। हाना फिर से अपने फ्रेंड के साथ पार्क जाती है, जहाँ जादूगर को ना पाके वो
उसके खिलाफ सबूत जमा करने के लिए वहाँ कैमरा लगाने लग जाती है। पर जादूगर के वहाँ आने पर वो अपना काम पूरा नहीं कर पाती और कैमरा वहीं फेंक के चली जाती है। इल्डियोंग भी जादूगर की कंपनी एंजॉय करने लगता है, इसीलिए अपनी ट्यूशन छोड़ के उससे मिलने चला जाता है। जब उसकी मॉम को इस बारे में पता चलता है तो उसका रूम चेक करने लगती है, पर उन्हें वहाँ मैजिक ट्रिक्स की चीजें मिलती हैं। घर पहुँच के यून अपने फादर को वहाँ देख काफी कंफ्यूज हो जाती है। उसे लगता है कि उसके फादर फिर से उन्हें किसी मुश्किल में डालने आए हैं और वो सही भी थी। सुबह उठ के वो देखती है कि जो पैसे उसने इल्डियोंग को वापस करके इस मसले को खत्म करने के लिए बैग में रखे थे, उसके डैड वो लेके गायब हो चुके हैं। इसीलिए उसके पास कोई रास्ता नहीं बचता कि वो अपने टीचर को सब सच बता देती है कि उसके और इल्डियोंग के बीच क्या डील हुई थी। घर पहुंचने पर उसे उसके डैड की कॉल आती है, पर इस बार वो अपने डैड की बातों में आने के बजाय उन्हें एडल्ट्स की तरह मुश्किलों से भागने के बजाय उनका सामना करने को कहती है। लेकिन उसके डैड उससे माफी मांगते हुए फोन बंद कर देते हैं, जबकि यून अपनी किस्मत पे रोने लगती है। अगले दिन स्कूल में इल्डियोंग के पेरेंट्स के कहने पर उसका टीचर इल्डियोंग के यून को पैसे देने वाली बात को ऐसे कवर करते हैं कि इल्डियोंग ने अपनी मुश्किल में पढ़ी क्लास फेलो की फाइनेंशियल हालात देख के उसकी मदद की है। इस सब की वजह से इल्डियोंग की वाह वाह हो जाती है और यून किसी से नजरें मिलाने के लायक नहीं रहती। इल्डियोंग यून से बाद में मिलके सबको सच बताने की बात करता है, पर यून उसे ये कह के चुप करवा देती है कि उसे लगता है वो छोटी है, इसीलिए उसकी लाइफ में मुश्किलें हैं। पर आज उसे पता चला कि बड़े भी मजबूर हो जाते हैं। असल खेल तो पैसे का है, जिसके पास होगा उसकी सुनी जाएगी। और अच्छा हुआ उनका सच सामने नहीं आया, ऐसे वो स्कूल से निकलने से बच गई। इसके बाद यून जादूगर के पास जाके उसे कहती है कि अब वो मजीद क्लासेस लेने नहीं आएगी, क्योंकि उसे पैसे कमाने हैं और इस टाइम को जादू सीखने के लिए वेस्ट करने के बजाय वो जॉब करना चाहती है। जादूगर उसकी ये बात सुन के मायूस तो होता है, पर उसे जाते जाते अपने कार्ड्स देता है जो उसने मैजिक शुरू करने पे इस्तेमाल किए थे। तभी यून उसके हाथ पे खून देखती है, पर जादूगर उसे कवर करता वहाँ से निकल जाता है। इल्डियोंग के घर पहुँचने पर उसकी मॉम बहुत गुस्से में उसे मैजिक और यून से दूर रह के सिर्फ अपनी पढ़ाई पे फोकस करने को कहती है, और वो बेचारा उन्हें अपने दिल का हाल भी नहीं बता पाता। सीन्स हाना पे शिफ्ट होते हैं, जो फिर पार्क में घुस के वो कैमरा लिए छुपके से वहाँ से निकल जाती है। जब घर आके वो उसके अंदर वीडियो देखती है तो जादूगर किसी आदमी को पागलों की तरह मारते हुए बोल रहा होता है कि वो असली जादूगर है। रात यून की बहन के उसकी दोस्त की तरफ होने पर यून फिर से जादूगर के साथ टाइम गुजारने चली जाती है और वो एक बार फिर उसे चेयरअप करते हुए उसकी जिंदगी थोड़ी आसान करने की कोशिश करता है। इस सब में जादूगर यून के दिल में वो जगह बना लेता है जो यून खुद भी समझ नहीं पा रही थी। अगली सुबह स्कूल जाते वक्त पुलिस ऑफिसर जादूगर को ढूंढते हुए यून से जादूगर के बारे में पूछता है। यून इस बात को एक्सेप्ट करने को तैयार ही नहीं थी कि जादूगर भी कोई क्राइम कर सकता है, इसीलिए पुलिस वाले की बात का जवाब दिए बगैर वहाँ से भाग जाती है। स्कूल में हाना इल्डियोंग और यून को जादूगर की असलियत दिखाने के लिए यूएसबी देती है। जादूगर की किसी आदमी को ऐसे बेरहमी से मारते हुए वीडियो देख दोनों शॉक में आ जाते हैं, लेकिन अभी भी वो दोनों इस बात को मानने को तैयार नहीं थे कि जादूगर एक बुरा इंसान हो सकता है, जिस पर हाना को लगता है कि उसने इन दोनों पे कोई स्पेल किया हुआ है। जबकि इल्डियोंग जाते जाते हाना को वार्न करता है कि ऐसे छुप के से किसी की वीडियो बना के वो साइबर क्राइम की वजह से जेल जा सकती है, इसीलिए इस बात को अपने तक ही रखे। यून सीधा जादूगर से बात करने जाती है, पर वहाँ उसे ऐसे मैजिक करके छोटे बच्चों को खुश करता देख फिर से अपना इरादा बदल लेती है और जादूगर पे यकीन करने का सोचती वहाँ से निकल जाती है। बाहर उसे फिर से वो प्रेग्नेंट लेडी मिलती है जो यून को अपना नंबर देते हुए मुश्किल वक्त में उसे कांटेक्ट करने को कहती है। सीन्स हाना पे शिफ्ट होते हैं, जो वो वीडियो लेके सीधा जादूगर को ही कन्फ्रंट करने चली जाती है। वो वीडियो देख जादूगर गुस्से में आके हाना पे हमला करता उसका गला दबा के उसे मारने की कोशिश करता है। इस चक्कर में जादूगर का पैरेट जख्मी होके नीचे गिर जाता है। जादूगर की अटेंशन उसकी तरफ जाता देख हाना अपनी जान बचा के वहाँ से भाग निकलती है। बाहर उसे इल्डियोंग मिलता है जो उसे डरा देख सवाल करता है। हाना के सब बताने के बाद भी इल्डियोंग को यकीन नहीं आता कि इतना अच्छा और सबको खुश करने वाला इंसान भी ये सब कर सकता है। उसे लगता है कि हाना किसी को जादूगर समझ रही है, जिस पर हाना इल्डियोंग को भी पागल कहते हुए वहाँ से निकल जाती है। अगले दिन हाना स्कूल भी नहीं आती। इल्डियोंग की अपने पेरेंट्स की तरफ से मिलने वाले अच्छे ग्रेड्स के प्रेशर की वजह से उसकी हालत इतनी खराब होने लगती है कि वो पेपर आधा ही छोड़ के क्लास से निकल जाता है। क्लास के बाद इल्डियोंग हाना के साथ होने वाले हादसे की वजह से डर के यून को कुछ दिन के लिए जादूगर से दूर रहने को कहता है, पर यून
यून एक बार फिर उसकी बात को इग्नोर करते हुए उसे बताती है कि कैसे जादूगर की वजह से उसकी जिंदगी कुछ लम्हों के लिए ही पर मैजिकल हो जाती है और चाहे दुनिया कुछ भी कहे वो जादूगर के ऊपर से अपना यकीन खत्म नहीं करेगी। सीन्स इल्डियोंग के घर पे शिफ्ट होते हैं जहाँ उसके पेरेंट्स उसे ऐसे पेपर आधा छोड़ के आने पर डांट रहे होते हैं। इल्डियोंग उन्हें समझाने की कोशिश भी करता है कि ऐसे उनके इस प्रेशर की वजह से उसकी जिंदगी कितनी मुश्किल हो रही है, पर वो उसकी एक नहीं सुनते क्योंकि वो उसे फ्यूचर में एक अच्छे मकाम पे देखना चाहते हैं, जिसके लिए इल्डियोंग के अच्छे ग्रेड्स लाना बहुत जरूरी है। पर इल्डियोंग इस बार चुप नहीं करता, जिस पर उसके फादर गुस्से में आके उस पे हाथ तक उठा देते हैं और उसके घर से निकलने पर पाबंदी लगा देते हैं। इल्डियोंग इस हद तक मायूस हो जाता है कि वो चुपके से निकल के पार्क चला जाता है। परेशानी में वो वहीं सो जाता है और ड्रीम में देखता है कि वो सक्सेसफुल तो हो गया है, पर उसकी जिंदगी से खुशियाँ कहीं खो गई हैं, जबकि यून और जादूगर अपनी सिंपल और सादी सी लाइफ में भी खुश हैं। नींद से जागने पर वो देखता है कि जादूगर ने अपना सूट उसके पास रखा है और उसे अच्छा फील करवाने के लिए सारे फ्लोर पे फ्लावर्स बने हुए हैं। सीन्स जादूगर पे शिफ्ट होते हैं जहाँ हम उसका मुंह तो नहीं देख पाते, बस उसके कपड़ों से अंदाजा लगाते हैं। वो रात के अंधेरे में एक लेडी पे हमला करते हुए उसका पर्स लेके भाग जाता है। अगले दिन पुलिस को पार्क में जादूगर ना मिलने पर वो स्कूल यून से सवाल करने चली जाती है, क्योंकि उन्हें पता चला था कि यून की जादूगर से अच्छी दोस्ती है। यून उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि जादूगर ऐसा इंसान नहीं है, पर प्रूफ सारे जादूगर के खिलाफ जा रहे थे। तभी स्टोरी को ट्विस्ट देने के लिए एंट्री होती है यून के उसी बॉस की, जिसे जादूगर ने गायब कर दिया था। उसे देख यून तो शॉक में चली जाती है, पर वो पुलिस को बताता है कि जादूगर ने उसे हिल से धक्का देके नीचे गिरा दिया था, इसीलिए वो इतने दिन गायब रहा। उसका कहना था कि यून और जादूगर लोगों को लूटने के लिए साथ मिले हुए हैं, इसीलिए पुलिस को इन दोनों को अरेस्ट कर लेना चाहिए। वो तो यून को पुलिस के सामने अपनी सफाई तक नहीं देने देता। ये देखते हुए इल्डियोंग रूम में घुस के पुलिस को बताता है कि जादूगर ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि रात उस टाइम वो इल्डियोंग के साथ पार्क में था। ये सुन के इल्डियोंग का टीचर उसके पेरेंट्स को बुला लेता है, जो अकेले रूम में इल्डियोंग पे प्रेशर डालते हैं कि यही वजह है वो उसे सक्सेसफुल और अमीर बनाना चाहते हैं, क्योंकि इस दुनिया में ऐसे ही लोगों की सुनी जाती है। अब अगर जादूगर बेगुनाह भी हुआ तब भी उसकी कोई नहीं सुनेगा, इसीलिए इल्डियोंग खुद को इस मामले से दूर रखे। इन सब बातों की वजह से इल्डियोंग इतना डिस्टर्ब्ड हो जाता है कि बाहर निकल के गुस्से में स्कूल की विंडो तोड़ते हुए खुद को जख्मी भी कर लेता है। सीन्स एक लेडी पे शिफ्ट होते हैं जिसे जॉगिंग करते हुए पानी में एक डेड बॉडी मिलती है, जो और किसी की नहीं बल्कि उसी मिसिंग लड़की सियो की होती है। बॉडी का इतना बुरा हाल था कि पुलिस उसे फौरन लैब भेज देती है। सियो का हाल देख के हाना अपनी जान की फिक्र करते हुए फौरन पुलिस को जाके सब बता देती है। वहीं यून जादूगर के लिए परेशान उसे मिलने जाती है, जहाँ जादूगर अपने सीक्रेट रूम में अपने जख्मी पैरट के पास बैठा था। उसे देख यून को उसके अंदर अपना बचपन नजर आता है। यून उसे समझाती है कि पुलिस उसकी जान की दुश्मन बन चुकी है, इसलिए उसे यहाँ से भाग जाना चाहिए। पर जादूगर इस बात पे कायम था कि उसने कुछ गलत नहीं किया, इसीलिए उसे भागने की जरूरत नहीं है। पुलिस वहाँ पहुँच के जादूगर को अरेस्ट करने लगती है, पर यून उन्हें ऐसा करने से रोकती है। यून किसी मुश्किल में ना पड़ जाए इस डर से जादूगर उसे रोकते हुए कहता है कि यून को उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो पहले ही उसके लिए बहुत कर चुकी है। जादूगर को बस एक इंसान की जरूरत थी जो दुनिया की सुनने के बजाय उसका यकीन करे, और वो उसके लिए यून है, इसलिए अब उसे यून से और कुछ नहीं चाहिए। जिसके बाद वो पुलिस के साथ चला जाता है। उसके जाते ही पुलिस का हेड यून को जादूगर का पास्ट बताता है कि इन्वेस्टिगेशन से उन्हें पता चला कि जादूगर हाई स्कूल से निकाल दिया गया था, जिसके बाद उसने कुछ अर्सा पागल खाने में भी गुजारा। फिर वहाँ से निकल के उसने मैजिक शुरू किया और एक इवेंट में उसकी वजह से एक बच्चा गायब हो गया, इसीलिए उसे पुलिस स्टेशन ले जाया गया, पर वो वहाँ से भाग निकला। यून को अभी भी यकीन नहीं आता कि जादूगर बुरा इंसान हो सकता है। वो इस सच और झूठ की जंग में फंस के रह जाती है। तभी वहाँ इल्डियोंग भी पहुँच जाता है और दोनों सच का पता करने के चक्कर में उस प्रेग्नेंट लेडी के पास पहुँच जाते हैं, जो इन्हें बताती है कि वो जादूगर की हाई स्कूल फ्रेंड थी और जादूगर उसका पहला प्यार भी था। जादूगर एक बहुत नामवर और इंटेलिजेंट फैमिली से बिलोंग करता था, पर वो अपने पेरेंट्स और बहन भाइयों की तरह इंटेलिजेंट नहीं था। उस मकाम तक पहुँचने के लिए उसने पढ़ाई का इतना प्रेशर ले लिया कि वो पागल होना शुरू हो गया, और इसी फ्रस्ट्रेशन में उसने एक दिन आत्महत्या की भी कोशिश की। उसकी जान तो बच गई, पर उसे मेंटल हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया गया। उस लेडी के मुताबिक जादूगर को बस अपनी जिंदगी में सुकून और टेंशन फ्री बचपन चाहिए था, जो वो अब मैजिक के नाम पे जीने की कोशिश कर रहा है। वो कुछ
कोई बुरा इंसान नहीं है। सीन्स जादूगर पे शिफ्ट होते हैं जो पुलिस को कुछ नहीं बताता। पुलिस के उसके रूम से निकलते ही वो वहाँ से बच के भाग निकलता है। जब यून को पता चलता है कि वो पुलिस स्टेशन में नहीं है तो वो सीधा उससे मिलने पार्क जाती है, जहाँ जादूगर ट्रिक्स करते हुए पुलिस को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा था। ये देख पुलिस गुस्से में आके उसे जबरदस्ती पकड़ने की कोशिश करती है तो यून बीच में घुस के पुलिस से जादूगर के साथ बात करने के लिए कुछ टाइम मांगती है, जहाँ वो फाइनली उसका डर समझते हुए उसके जख्मों पे मरहम लगाती है जो वो जादूगर हाई स्कूल से चाहता था। यून उसे कहती है कि वो एक असल जादूगर है क्योंकि उसने यून को वापस मैजिक का यकीन दिलाया और उसकी जिंदगी में खुशियाँ और रंग भरे। फिर वो जादूगर को पुलिस से बचाने के लिए मैजिक ट्रिक के नाम पे उसे वहाँ से भागने में मदद करती है। वहाँ पुलिस को कुछ सबूत मिलते हैं जिनकी मदद से रिवील होता है कि सियो के गायब होने में यून के बॉस का हाथ है। सियो भी पहले उसके पास काम करती थी और उस आदमी ने सियो के साथ बदतमीजी की कोशिश की, जिसकी उस लड़की ने वीडियो बना ली और अपने बॉस को ब्लैकमेल करने लगी। इस ब्लैकमेलिंग से बचने के लिए उस आदमी ने पार्क में सियो को मार डाला और ये सब जादूगर ने देख लिया था, इसीलिए वो आदमी जादूगर पे भी हमला करता है और तभी हैना की वीडियो बनी जब जादूगर अपना बचाव कर रहा था। फिर जादूगर को फंसाने के लिए उस आदमी ने उसके कपड़ों में उस लेडी का पर्स भी चोरी किया, यानी जादूगर बेगुनाह है और असल मुजरिम यून का बॉस था। उसके अरेस्ट होने के बाद इल्डोंग अपने पेरेंट्स की सुनने के बजाय खुद अपने लिए फैसले शुरू कर देता है। वहाँ यून की जिंदगी भी आसान हो जाती है क्योंकि वो कॉलेज जाने के बजाय जॉब शुरू कर देती है और उसके फादर भी जॉब शुरू कर देते हैं, जिससे उनके हालात अच्छे हो जाते हैं। पर आज भी यून को सिर्फ जादूगर का इंतजार है जो कहाँ गया कोई नहीं जानता। लास्ट सीन्स में हम देखते हैं कि यून जादूगर से सीखे हुए मैजिक ट्रिक्स का इस्तेमाल करते हुए एक कमाल जादूगर बन चुकी है और उसे इसी जॉब में खुशी मिलती है। इसी के साथ सीजन का एंड हो जाता है। इस सीजन की मदद से राइटर हमें ये बहुत जरूरी लेसन देना चाहते हैं कि हमें बच्चों पे सक्सेसफुल होने का, पैसा कमाने की मशीन बनने के लिए प्रेशर डालने के बजाय उन्हें सुकून से उनका बचपन जीने देना चाहिए और उन्हें उनके ड्रीम्स को फॉलो करने देना चाहिए, वरना उनसे उनका मासूम बचपन छीन जाएगा जिससे वो दोबारा कभी खुश नहीं हो पाएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।